एक दिन मैं इंजन बना रहा था तो एक लड़की मेरे पास आई और बोली कि कब तक यूं ही इंजन से धुआं उड़ाते रहोगे, अरे कभी तो उड़ाओ इश्क मोहब्बत वाला रॉकेट, और कब तक यूं ही बोल्ट कसते रहोगे, कभी तो कसो मेरे दिल से अपने दिल का सॉकेट। और फिर हमारी प्रेम कहानी शुरू हो गई और तब तक चलती रही जब तक कि नोटों से भरी रही मेरी पॉकेट, और वो किसी और के नाम का मंगलसूत्र पहन चुकी थी जब तक मैं लेके गया था उसके लिए चांदी का लॉकेट। और मत पूछो भाई साहब कि अब मेरी जिंदगी कैसी चल रही है, मेरी खुद की जिंदगी में नींद और चैन नहीं है, पर मैं मोटरसाइकिल में डालता हूँ चैन इस पॉकेट।